तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। एक महान विभूति की अनुपस्थिति में जब बोलने का अवसर मुझे मिला है तो ये हमारा विषय है। हमें कोई बोलने के लिए माइक दे ना तो हमें आनंद आ जाता है। देखो शुरू कर। मगर आज हृदय द्रवित है, गदगद है, भावुक है। हमारे परम श्रद्धेय रामेश्वर लाल काबरा जी 50 साल का 60 साल का जन्म से संबंध, ऐसे कई संबंधों से काबरा जी की बात की गई। सोनी साहब ने नम्रता से उनका यशोगान किया। आनंद राठी साहब ने भी एक अद्भुत व्यक्तित्व किया। मेरा 14 साल का उनका परिचय। वो जिनको भी मिलते थे उनको अपनी ओर आकर्षित कर देते। वो चुंबक होता है ना, उसके वहां कोई भी गया चिपक जाता है। तो मैग्नेटिक कैरेक्टर, सब लोग उनके चाहते, मजदूर हो, मिल मालिक हो, चाकर हो, शेख हो, सतत उनका चिंतन करता। वरना क्लाइंट और लॉयर का संबंध कैसा होता है, फीस लिया काम हुआ खत्म, पर वो सतत क्लाइंट का चिंतन करते। आज मैं अपनी दृष्टि से काबरा जी को देखो, आपने सब फाइनेंस की दृष्टि से देखा है, मगर मैंने उनको अपनी दृष्टि से देखा। दृष्टिकोण बोलते हैं ना, जागी रही भावना जैसी प्रभु मूर्ति तिन्हें देख रही थी। तो मुझे उनके अंदर